अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद खालिद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पंजाब डिश टीवी। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की वीडियो दोस्तों जो है वो एक आपके लिए समझ लें कि इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। कुछ दोस्त मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर रहे थे कि जी हमारे रिसीवर जो है वो डेड हो गए हैं, रेड लाइट पे चले गए हैं, तो हमें कोई तरीका बताएं कि हमारा कैसे सॉफ्टवेयर होगा। RS-232 से भी सॉफ्टवेयर हमसे इंस्टॉल नहीं हो रहा। तो दोस्तों चलते हैं फिर वीडियो की जानिब। वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले आप दोस्तों से एक छोटी सी गुजारिश है कि अभी तक ने आपने हमारा चैनल पंजाब डिश टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, ताकि हम आपके लिए इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोज़ लाते रहें। तो दोस्तों अब आप लोगों को मैं एक बात बता दूं कि अगर आपके पास पीसी नहीं है और लैपटॉप है, तब आपने ये वाली केबल यूज़ करनी है, USB वाली RS-232 USB वाली केबल। लेकिन मैंने ये नहीं लगाई, मैंने वो सादा ही लगा दी है। तो वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखें, ये रिसीवर के अंदर ये लगी पड़ी है केबल, ये वाली। ठीक है दोस्तों, यहाँ इसके अंदर भी लगी हुई है। दोस्तों इसका मैं आपको एक और भी बात बता दूं कि ये जो पॉइंट पहला है ये वाला, ये ग्राउंड है, बाकी दो जो हैं वो इसके वो डाटा की हैं। ग्राउंड आपने वही रखनी है अगर आप खुद से बना रहे हैं, तो बाकी जो दो हैं वो आपने इधर उधर करके देख लेनी है। अगर एक साइड नहीं चलती तो फिर तारें दूसरी साइड एक उधर और एक उधर कर देनी है, तो ये आपका काम हो जाएगा। क्योंकि जो 1506 वाले रिसीवर हैं उनमें और GX वाले में ये ग्राउंड तो सेम रहती है, बाकी दो तारों का फ़र्क होता है, वो आपने बदला लेनी होती है, फिर इधर की उधर कर देनी होती है। अब मैं आपको इसका तरीका बताता हूँ। ये आपने लोडर खोल लेना GX 4705 का। जिन दोस्तों के पास नहीं है वो मुझसे जो है वो कमेंट में अपना नंबर दे दें, मैं व्हाट्सएप पे सेंड कर दूँगा। तो ये देखिए मैंने इसको खोल लिया। ये आपने अदर पे ही रखनी है, ये जो भी हो आपने अदर पे रखना है पहला नंबर। दूसरा ये काम वन ही आएगा, क्योंकि मेरा इसमें वो USB से लगा होता तो काम चेंज होती, लेकिन इसमें एक ही कॉम होती है तो इसलिए कॉम वन आ रहा है। इन दोनों को आपने नीचे छेड़ना और यहाँ जो है ये आल पे रखना है सेक्शन। अब यहाँ से आपने वो फाइल सेलेक्ट करनी है। मैं ये बिन फाइल पड़ी है, ये सिलेक्ट करके और इसको मैं ओपन करता हूँ। ठीक है, ओपन करने के बाद जो है ये स्टार्ट का बटन लिखा हुआ है नीचे, ये देखें, इस पे आपने आके स्टार्ट करना है। ठीक है, ये अलाउ एक्सेस का ऑप्शन आ रहा है, इसको आपने अलाउ एक्सेस कर देना है। अभी ये देखें वो कह रहा है प्लीज़ पावर ऑन और रिस्टार्ट द बोर्ड। तो मैं जो हूँ इसका ये पावर वाला स्विच लगा देता हूँ रिसीवर का। ये देखें स्विच मैंने उसका लगा दिया रिसीवर का, और आपके सामने ये देखें, ये अभी आपके सामने वो राइट साइज़ लिखवाया आ गया है। अभी थोड़ी देर में ये हमारा ये देखें इसने सॉफ्टवेयर उठा लिया है, 4 MB का सॉफ्टवेयर। ये नीचे देखें सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो रहा है, 1% हो गया, 2%। तो दोस्तों ये वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी, ये सॉफ्टवेयर हो जाए इंस्टॉल, मैं वीडियो थोड़ी स्किप करता हूँ। जब ये कंप्लीट होता है फिर मैं आपको दिखाता हूँ, और रिसीवर भी मैं आपको फिर चला के दिखाऊंगा दोस्तों। तो दोस्तों ये हमारा कंप्लीट होने वाला है, 96% ये हो चुका है, 97% हो गया। अभी ये जो है जैसे ही 100% होता है तो फिर हम इसको चेक करेंगे कि रिसीवर हमारा जो है वो ऑन हुआ है या नहीं। ये आपके सामने देखें दोस्तों, ये सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो चुका है। अभी ये इरेज फ्लैश वगैरह का कुछ वो कर रहा है, ये देखें एड्रेस वगैरह और कुछ राइट हो रही है फ्लैश। ये कंप्लीट हो चुका है, नीचे कंप्लीट लिखा हुआ आ गया है, आपने इसको कर देना ओके। तो अभी जो है मैं आपको वो रिसीवर भी चेक करा दूं दोस्तों। यहाँ से ये केबल मैं निकाल देता हूँ इसकी पहले, और ये देखें ये रिसीवर जो है हमारा ऑन हो गया है। तो दोस्तों ये आज की छोटी सी वीडियो थी।
अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें दोस्तों, और मेरे चैनल पंजाब डिश टीवी पे आप नए हैं दोस्तों, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें दोस्तों। ये मैंने स्विच इसका निकाल के दोबारा लगाया, वो थोड़ा टाइम ले रहा था ऑन होने में। तो ये बहरहाल ये हमारा सॉफ्टवेयर इंस्टॉल इसमें प्रॉपरली जो है वो हो चुका है। ये देखें, ये ऑन बिल्कुल आपके सामने हो गया है दोस्तों। तो जिस दोस्त को अभी भी समझ नहीं आई तो वो मुझे कमेंट करके पूछ सकता है कि आपने भाई क्या चीज़ आपको समझ नहीं आ रही। तो नेक्स्ट वीडियो तक मुझे इजाज़त दीजिए दोस्तों, और अपना ख्याल रखो। अल्लाह हाफिज़।